नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल टारगेट जोन में। तो दोस्तों, जैसा कि देख रहे हैं एसएससी सीजीएल का जो स्किल टेस्ट की डेट है वो आ चुकी है कि कब से कब तक स्किल टेस्ट होगा। तो इस जो स्किल टेस्ट के बारे में और भी बहुत सारे डिटेल हैं कि मतलब आपको क्या क्या टेस्ट लिया जाएगा कंप्यूटर पे, सिर्फ टाइपिंग होगा या फिर पावर पॉइंट पे भी टेस्ट लिया जाएगा, उन सब के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। और दोस्तों, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, वीडियो को लंबा ना खींचते हुए आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके वहाँ आपको दिखाएंगे कि उसके नोटिस में क्या लिखा गया है। तो दोस्तों, ये देखिए, देख रहे हैं आप कि ऑफिशियल वेबसाइट खुल चुका है और यहाँ पे आज का डेट यानी कि 15 जुलाई को स्किल टेस्ट फॉर कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2020 का एक नोटिस आया हुआ है। तो इस नोटिस पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद एक पीडीएफ डाउनलोड होता है और इस पीडीएफ में लिखा हुआ है कि आपका जो स्किल टेस्ट होगा वो 4 अगस्त से लेकर के 5 अगस्त यानी 2 दिन का एग्ज़ाम होगा। ठीक है, और इसमें आपको क्या क्या पूछे जाएंगे तो देखिए, सबसे पहला जो है यहाँ पे डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट यानी DEST यानी आपका टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे है। सेकंड नंबर पे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आपसे करने को कहा जाएगा और थर्ड पॉइंट जो है वो स्प्रेडशीट यानी MS एक्सेल में कुछ वर्क रहेंगे वो सॉल्व करना होगा। क्या क्या करना है ये आपको दिखाते हैं यहाँ पे। जैसे कि डाटा एंट्री ऑफ टेस्ट में बताया जा रहा है कि एक मास्टर टेस्ट पैसेज रहेगा, ठीक है, उसमें 2000 वर्ड रहेंगे और आपको सेम ड्यूरेशन में क्या करना है कि 15 मिनट का आपका जो टाइम है ड्यूरेशन रहेगा, उसमें उस चीज़ को कॉपी करना है आपको टाइप करके। उसके बाद बोला कि कैंडिडेट एडवाइज टू टाइप ओनली द वर्ड गिवन इन द मास्टर टेक्स्ट पैसेज, मतलब जो वहाँ पे लिखा है वही आपको टाइप करना है। अगर अल्फ़ा न्यूमेरिक की रहता है तो उसमें क्या होगा, अगर आप स्पेस भी देते हैं तो वो एक वर्ड ही लिया जाएगा। उसके बाद बताया जा रहा है कि द प्रिंट आउट ऑफ द टाइप्ड टेक्स्ट विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्किल टेस्ट, यानी कि स्किल टेस्ट के बाद आपका जो टाइप करेंगे उसका प्रिंट आउट नहीं दिया जाएगा आपको। उसके बाद बताया जा रहा है दोस्तों कि कैंडिडेट फॉर इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट आर एडवाइज टू चूज इंग्लिश एज देयर ऑप्शन, यानी इंग्लिश टाइपिंग वाले को क्या करना है कि अपना ऑप्शन में इंग्लिश US चूज करना है, US, है ना। नेक्स्ट, अ डेमो वीडियो फॉर द सेट टाइपिंग टेस्ट टेस्ट हैज़ बीन अपलोडेड ऑन द वेबसाइट ऑफ द कमीशन इन द कैंडिडेट कॉर्नर, मतलब एसएससी के वेबसाइट में एक कैंडिडेट कॉर्नर ऑप्शन है, वहाँ पे आ जा करके आप टाइपिंग टेस्ट का वीडियो भी देख सकते हैं कि कैसे आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों बताया जा रहा है कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो है कंप्राइज ऑफ एडिशनल 2 मॉड्यूल वाइज, 2 मॉड्यूल में होगा। उसमें सबसे पहला पावर पॉइंट बता रहा है, प्रेजेंटेशन जनरेट ऑफ स्लाइड, MS पावर पॉइंट में आपको मतलब कुछ वर्क रहेंगे वो करना पड़ेगा। सेकंड बोल रहा है स्प्रेडशीट यानी कि MS एक्सेल बोल रहा है विल एडमिनिस्ट्रेट ऑन MS ऑफिस प्लेटफॉर्म माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 एंड हायर वर्जन एंड ड्यूरेशन ऑफ ईच मॉड्यूल विल भी 15-15 मिनट, मतलब इसमें भी 15 मिनट और इसमें भी 15 मिनट का टाइम रहेगा। उसके बाद बोल रहा द मॉड्यूल विल बी कंडक्ट वन आफ्टर द अदर, एक के बाद एक करने के लिए आपको कहा जाएगा। आफ्टर कंप्लीट ऑफ बोथ द मॉड्यूल MS वर्ड और MS एक्सेल कंप्लीट करने के बाद क्या करना है, प्रिंट आउट ऑफ द कैंडिडेट्स वर्क विल बी टेकन, यानी इसका प्रिंट आउट लेकर के आप आ सकते हैं। उसके बाद बताया जा रहा है कि द कैंडिडेट विल हैव टू गिव द प्रिंट कमांड एंड आफ्टर गेटिंग प्रिंट आउट फॉर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन एंड स्प्रेडशीट दे विल ऑल्सो राइट देयर रोल नंबर, नेम, एग्जाम डेट एंड पुट देयर सिग्नेचर ऑन ईच पेज। आप जितने भी पेज प्रिंट करके ले जाएंगे उसमें आपका रोल नंबर होना चाहिए, आपका नाम होना चाहिए, एग्जाम डेट होना चाहिए और आपका सिग्नेचर होना चाहिए। फाइनली बोला कैंडिडेट आर एडवाइज टू फैमिलियराइज देमसेल्व्स विथ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 एंड अबव। नोट कैंडिडेट हु आर exempted for this examination should refer the detailed guideline issued by the respective रीजनल ऑफिस वेबसाइट। और भी सारा डिटेल देखने के लिए आप जो जिस रीजन से फॉर्म भरे हैं वहाँ पे जा करके आप अपना अपडेट देखते रहें। और साथ ही एडमिट कार्ड के बारे में दोस्तों बात किया गया है, यहाँ पे तो कुछ कहा नहीं गया, लेकिन जैसा कि इसके पहले एसएससी के एग्ज़ाम में होता था कि एग्ज़ाम के ठीक 1 सप्ताह पहले आपका एडमिट कार्ड इशू होगा। तो आई थिंक 4 तारीख से एग्ज़ाम है, तो इसके 1 सप्ताह पहले आपका एडमिट कार्ड आपके रीजनल वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो आई होप कि दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो। मिलते हैं अगले एक और अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट।